अरे यार, घर पर खिलौना हवाई जहाज बनाने की बात ज्यादा क्यों नहीं होती। ये तो सुपर मजेदार और आसान है। बस कुछ चीजें चाहिए। थोड़ा कार्डबोर्ड लो, एक कैंची, टेप और कुछ स्ट्रॉ। सबसे पहले कार्डबोर्ड से प्लेन का मैन बॉडी काट लो। सोचो एक लंबे चौकोर टुकड़े जैसा। अब दो छोटे चौकोर काटो विंग्स बनाने के लिए। इन विंग्स को मैन बॉडी पर टेप से चिपका दो। फिर स्ट्रॉ से टेल और विंग सपोर्ट बनाओ। अच्छे से टेप से लगा दो। थोड़ा स्टाइल के लिए मार्कर से प्लेन को सजाओ और हो गया तुम्हारा अपना DIY खिलौना हवाई जहाज। जरा उड़ाकर देखो, मस्त उड़ेगा। हैप्पी क्राफ्टिंग दोस्तों।